आज हमारा पहला ब्लॉग है। मच्छी लिए मच्छी पकड़ने ले हैं। ये देखते हैं, मैं खाता हूँ ये लड़का ननकाना जाऊँ जो चंद्र को बोलना। ये देखो तो मैं दिखाता हूँ, आ जाओ। हम मच्छी पकड़ने नहीं आए, दुआ करो मच्छी दिख जाए। ये मच्छी लगी है, ज़्यादा लगी है। ये हम हमारे भाई देते हैं मच्छी पकड़ने में। ये देखो बाजार घर पे निकल जाए। ये देख मुर्गी है, धोने लगे हैं, फ्राई करने लगे हैं। ये देखते हैं। फिर जब गोश्त मुर्गी का आवाज होना है ये हम जा रहे हैं टिकट खाने भाई, तो देखते हैं क्या ये होता है। अभी वेट करो। ये हम आए ये हम जा रहे हैं। ये हमारा खाना पकाना, ये हम जा रहे हैं तो देख जाएगा ये होता। मसाला है ना ला रही हो तो ना बस ये मिट्टी ला ली है थले नहीं थले मिट्टी ला ली है मेरे हाथ लगे ने टंग मिट्टी धूप हो गए लेंदे आओ वेरी गुड थोड़ा तेन को भी थोड़ा भैन होगा। मैं फुल रज्जिया, मैं कोई नहीं इन्नी रोटी खानी है, मैं मसा एक रोटी खानी है।
बताओ, पार्टियां ऐसी नहीं होती, पार्टियों के खर्चे होते हैं। पार्टियों के लिए सेके बर्दाश्त करने पड़ते हैं। भाई नमक नहीं नजर आया मैनू। ये नमक है। बाकी और ये जब तैयार होती है तुम्हें चेक कराते हैं। बैठी है, ये देखो लकड़ी लगा लगा के पानी आ गया। ये कैमरा रेडी हो चुका है। ये भाई हमारी कुकिंग रेडी हो चुकी है। ये देखें, ये देखें। चलो चंगा हिसाब भाई जाओ। ओ खैर अली बाबा चस लै रहा अज पूरी हरनी पकाई है।